हेलो दोस्तों, अभी हम लोगों के पास एक कैश मशीन आया है। एल&टी कैश है। वो इसका मकीना बहुत प्रॉब्लम कर रहा है। अभी मकीना चेक करेगा इसका। वो हीट बहुत होता है। अभी इसका पिस्टन निकाल के चेक। अभी हमारा ये खोलना है, इसने अभी उसका फैन निकाल के अभी हम लोग इसका स्क्रैच डैमेज करेगा। ये इसका लाइनर है। लाइनर के अंदर ये पूरा एक साइड में पकड़ के चला हुआ पिस्टन है। और बाद में पिस्टन साउंड बहुत आता है पिस्टन का। रिंग लूज हो गया यहाँ तो इसका, और ब्लॉक फेस करना चाहिए। आक्रमण किया जाए। चलो विजय पठान।